दोस्तों, दक्ष भाई, अभिषेक भाई और कई गौरक्षक साथी इस समय जेल में क्यों है? दरअसल हाल ही में बागेश्वर धाम के धीरेन्द्र शास्त्री जी ने दिल्ली से वृंदावन तक सनातन हिंदू एकता पद यात्रा निकाली। उन्होंने ब्रज क्षेत्र को मांस मदिरा मुक्त बनाने का आग्रह किया ताकि इसकी पवित्रता बनी रहे। हमारे गौरक्षक भाइयों ने इस संदेश को गंभीरता से लिया, इसलिए दक्ष चौधरी, अभिषेक भाई और अन्य साथियों ने वृंदावन में उस मार्ग पर मौजूद शराब के ठेके बंद करवाए जहाँ से श्री प्रेमानंद महाराज की पदयात्रा निकलती है और ब्रजवासियों से इन्हें स्थायी रूप से बंद कराने की अपील की। इसी मामले में मथुरा पुलिस ने दक्ष चौधरी और उनके साथियों को ऋषिकेश से गिरफ्तार कर जेल भेज दिया। दोस्तों, मैं ब्रजवासियों और सभी हिंदुओं से निवेदन करता हूं कि जो भी वृंदावन पहुंच सकें वे शांतिपूर्वक और कानूनी तरीके से प्रशासन से अनुरोध करें और इन भाइयों को जेल से निकलने की अपील करें। इनका मकसद केवल शराब के ठेकों और मदिरा को पवित्र मार्ग से दूर करना था। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि इन भाइयों की मदद हो सके।